रोती बेटियां देखी हैं। शहजादी थी अपने बाप के घर में, वो अगरचे गरीब था पर बेटी की ख्वाहिश पूरी करता था। उसने लाड से रखी थी, उठती थी काम करने के लिए और अम्मा उठाती थी तो अब्बा कह देता था सारी उम्र काम नहीं करने सू, पता नहीं अगले ने की सलूक करना है, चल मेरी धी नू 4 दिन सुकून न रह लेंदे। ये लाडली थी, किसी की शहजादी थी, तेरे घर आई है छोड़ छाड़ के, और तेरी खुशगुमानी क्यों कायम नहीं होती? क्यों बदगुमान है हम?